Okay, so hello everyone. Today we'll start our new topic, a very important topic, that is the a priori algorithm. In a single life, and if I define this, it is the finding of frequent item sets by confined candidate generation. What it does is that it is basically identifying the frequent item sets, and which is developed by having the different candidate sets. That means the different candidate tables will generate. What it is, we will see further about that thing. It says that the a priori is a seminal algorithm which was proposed by R. Agarwal and R. Srikanth in 1994 for mining frequent item sets for Boolean association rules. Yes, aapka ye jo algorithm tha, ye do logon ne diya tha, the R. Agarwal and R. Srikanth in 1994. Aur kyun diya tha? Taki hum frequent item sets ko generate kar sake. And yes, he has also given some association rules regarding the frequent item sets. Further, it says that the name of the algorithm is based on the fact that the algorithm uses the prior knowledge of frequent item set properties. Yes, it is very much mandatory, because if you are dealing with data, you are in need of a data set which is, of course, a week data, a month data, a year data. You should have the knowledge of that data set. What are the attributes you are using? Whatever findings you have to do? What is the class label? What are the class tuples? All these knowledge you should have priorly before doing the analysis, before having to know the problem statement and to provide the solutions. You should have the prior knowledge of all these things. Further, it says that a priori employs an iterative approach known as a level-wise search, where k item sets are used to explore k plus one item set. Yes, a priori is an iterative approach, because at the first level, it will work on the first item set. For example, the value of k is 1. That means for the transaction 1, it will deal with the 1 item set. Similarly, in transaction 2, it will deal with the second item set, and it will move on till it will deal with all the transactions present in the data set. So it will move on iteratively, it will work on the same phase. The probability that item I is not frequent is if probability of I is less than the minimum support threshold, then I is not frequent. So it says that we have to identify the probability of an item. तो वो हम कैसे चेक करेंगे? हम वो चेक करेंगे विद द हेल्प ऑफ सेटिस्फाइंग सम वैल्यू व्हिच इज कॉल्ड योर मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड. और ये हम कैसे चेक करेंगे? वी विल चेक द प्रोबेबिलिटी ऑफ एन आइटम, दैट इज पी ऑफ आई. वी विल चेक कि आपकी जो वैल्यू निकल के आ रही है, यानी कि जो आइटम है, फॉर एग्जाम्पल द आइटम इज ब्रेड. अगर आपका ब्रेड एक आइटम है, मैंने ये चेक करा कि मेरे ट्रांजेक्शन में वो कितनी बार अकर हो रहा है, तो after occurring the frequency, after checking the frequency of the bread, I will map the value with the minimum support threshold. I will satisfy, or I will assume the support threshold value. On the behalf of this threshold value, I will check ki jo meri probability us item kya rahi hai, wo usse kam hai ya zyada hai. Agar wo kam hai, to yes, of course, wo jo item hai, wo aapka frequent mein nahi aayega. Agar wo usse zyada hai, to definitely it will occur in the frequent pattern. Isn't it? Further, it says that probability of I plus A, probability of I plus A is less than the minimum support threshold, then I plus A is not frequent, where A also belongs to the item set. अगर मैं I के साथ एक और item A डाल देती हूँ, for example, मेरे पास bread है, मैंने butter भी उसके साथ डाल दिया, फिर अब ये जो मेरा item set है, इस item set का मैंने check करा frequency, कितनी बार मेरा वो occur हो रहा है in all my transaction data set. That means I will check the probability of that thing, and then I will map the value with the minimum support threshold. Yes, again, if it is less, then of course it will not come under the category of frequent set. Agar wo aapka usko satisfy kar raha hai condition ko, then it will counted in a frequent pattern. Further, it says that if any item set has a value less than minimum support, then all of its supersets will also fall below minimum support and thus can be ignored. अगर आपका कोई भी अगर आइटम आपका मिनिमम सपोर्ट वैल्यू को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, फॉर एग्जांपल आई एम हैविंग अ डेटा सेट, आई एम हैविंग अ ट्रांजैक्शन सेट हैविंग कंटेनिंग द ब्रेड, बटर, द केक, द कॉफी, द टी, एंड इफ एनी ऑफ द आइटम इन दिस ट्रांजैक्शन इज नॉट सेटिस्फाइंग द मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड वैल्यू, देन व्हाट विल हैपन, वी विल कम्प्लीटली काउंट द कम्प्लीट सुपर सेट. उसको भी हम क्या करेंगे, वी विल डिस्कार्ड. क्यों? क्योंकि वो आपका अगर एक आइटम की वैल्यू जो है वो मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड वैल्यू को सेटिस्फाई नहीं करा, दैट मीन्स इट विल नॉट सेटिस्फाई द होल कम्प्लीट सेट ऑफ वैल्यू. उसको मुझे इग्नोर करना ही पड़ेगा. दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड द एंटी मोंटोने प्रॉपर्टी. सो दिस इज द प्रॉपर्टी विच इज कॉल्ड एंटी मोंटोने प्रॉपर्टी. ओके बेटा, दैट मीन्स अगर आपका कोई भी सेट का जो वैल्यू है वो अगर सेटिस्फाई नहीं करता है, तो उसका सुपर सेट भी वो सेटिस्फाई नहीं करेगा, एंड दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड द एंटी मोंटोने प्रॉपर्टी. मूविंग फर्दर,
It says that basically the Fryrie algorithm is categorized or divided into two parts. दो ही आपके steps होते हैं इसमें basically. The first step is the join step, which says that the step generates k plus one item sets from k items by joining each item with itself. हम बार बार item set का combination बनाएंगे, join करते जाएंगे और उसमें processing करते जाएंगे. And the second one says that the prune step. What it says that this step scans the count of each item in the database. वो क्या करेगा, हर बार जब जब आप लोग डेटा सेट अपने नए जनरेट करें, आपने आइटम का कॉम्बिनेशन बनाया, उस कॉम्बिनेशन को वो स्कैन करेगा. स्कैन करने के बाद वो चेक करेगा कि वो जो आपके आइटम की जो फ्रिक्वेंसी है, दैट मीन्स द कैंडिडेट आइटम, क्या वो मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड वैल्यू को सेटिस्फाई कर रहा है. अगर वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो हम क्या करेंगे, वी विल सिंपली रिमूव दैट आइटम सेट. मैं उसको क्या करूंगी, मैं उसको हटा दूंगी, उसको मैं रिमूव कर दूंगी, उसको मैं डिस्कार्ड कर दूंगी, या वी कैन से आई विल प्रून दैट डेटा सेट. ओके बेटा, तो दिस स्टेप इज परफॉर्म टू रिड्यूस द साइज ऑफ द कैंडिडेट आइटम सेट. इससे क्या होगा, डेफिनेटली जो मेरे कैंडिडेट आइटम सेट है, यानी कि मेरी पूरी की पूरी जो टेबल है, पूरा पूरा डेटा सेट जो है, वो मेरा क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा. क्यों, क्योंकि जो जो वैल्यूज मेरी मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड वैल्यू को सेटिस्फाई नहीं कर रही है, उसको मैं क्या कर दूंगी, उसको मैं रिमूव कर दूंगी, जिससे क्या होगा, मेरी एफिशिएंसी इंक्रीज होगी. Now coming to the steps in FRIRE. What are the steps or what are the algorithm steps in the FRIRE algorithm? Before starting the steps, we'll have some basic information about that thing. It says that FRIRE algorithm is a sequence of steps to be followed to find the most frequent item set in the given database. The data mining technique follows the join and prune step iteratively until the most frequent item set is achieved. A minimum support threshold is given in the problem or it is assumed by the user. आपको ये सिर्फ तीनों चीजें आपको याद रखनी है, आपको रिमेम्बर करनी है बेटा कि ये दस मिनिमम सपोर्ट वैल्यू जो है वो आपको एज्यूम करनी होती है. और इसमें जो काम होता है वो दो तरीके से होता है, एक तो ज्वाइन का स्टेप है और आपका एक प्रून का स्टेप है. और इन सारे सीक्वेंस ऑफ स्टेप को आपको फॉलो करना है जब तक आप अपने फ्रीक्वेंट आइटम सेट आप अचीव नहीं कर लेते. सो मूविंग ऑन टू द स्टेप्स ऑफ द प्राइडी, द फर्स्ट स्टेप स्टेज दैट In the first iteration of the algorithm, each item is taken as in one item set candidate. हम पहला काम क्या करेंगे, first of all we will identify the item sets. हम निकालेंगे एक एक value, जितने भी आपके items हैं उन items को हम mention करेंगे. And the algorithm will count the occurrences of each item. और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो उसकी frequency है, कितनी बार वो उन table में आ रहा है. For example, again the bread, मैं ब्रेड में चेक करूंगी सारे ट्रांजेक्शन्स में कितनी बार आया है, उसका वो जो काउंट है वो मैं मेंशन कर दूंगी इन माय टेबल, इन माय कैंडिडेट टेबल. ओके, नाउ इन द सेकंड स्टेप व्हाट इट सेज दैट लेट देयर बी सम मिनिमम सपोर्ट, दैट इज फॉर एग्जांपल द मिनिमम सपोर्ट इज 2. द सेट ऑफ वन आइटम सेट हुज अकरेंस इज सेटिस्फाइंग द मिनिमम सपोर्ट आर डिटरमाइंड. जो जो आपकी जो वैल्यूज आपने फ्रिक्वेंसी निकाली है, फिर हम क्या करेंगे, अगेन उसको हम मिनिमम सपोर्ट जो हमारी वैल्यू है उससे मैं मैच करूंगी, उससे मैं मैप करूंगी. मैप करने के बाद मैं चेक करूंगी कि कौन सी वैल्यू जो है वो मेरी मिनिमम सपोर्ट वैल्यू को सेटिस्फाई कर रही है. ठीक है बेटा, अगर वो सेटिस्फाई कर रही है तो मैं उसको रखूंगी, नहीं तो मैं क्या कर दूंगी, मैं उस वैल्यू को प्रूंड कर दूंगी या मैं उन वैल्यूज को रिमूव कर दूंगी. तो यही कह रहा है बेटा, ओनली दोज कैंडिडेट्स हुज काउंट मोर देन और इक्वल टू द मिनिमम सपोर्ट आर टेकन अहेड फॉर द नेक्स्ट आइटरेशन एंड द अदर्स आर प्रूंड. हम बाकियों को रिमूव कर देंगे, इससे क्या होगा, डेफिनेटली हमारी एफिशिएंसी तो इंप्रूव होगी ही होगी. Isn't it? Move to the third step. It says here, next, two item set frequent items with minimum support are discovered. For this, in the join step, the two item set is generated by forming a group of two by combining items with itself. अब हम क्या करेंगे, पहले हमारे पास एक एक आइटम थी. For example, one is bread, second is butter, third is cake, fourth is tea. अब हम क्या करेंगे, इनका combination बनाएंगे by making a two item set. For example, bread and butter, bread and cake, bread and tea. Cake and butter, cake and tea, and then butter and tea. We'll have all the combinations of two item set. And again, what we'll do? We will check the frequency occurrence of this combination of set. You set आपका combined बनकर आया, उसकी मैं frequency को check करूँगी कि वो कितनी बार occur होकर आ रहा है. ठीक है बेटा, और उसके बाद हम क्या करेंगे, you know very well, उसके बाद हम check करेंगे minimum support threshold value से हम उन वैल्यूज को मैच करेंगे. जब का टू आइटम सेट कैंडिडेट सेट जो निकल कर आया है उसमें हम फिर से मैपिंग करेंगे विद द मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड वैल्यू, और जो मेरी वैल्यूज को सेटिस्फाई नहीं करेगा वो क्या करेंगे, हम उसको हम वैल्यूज को हम प्रून कर देंगे या उनको हम रिमूव कर देंगे. मूविंग फर्दर इन द फिफ्थ स्टेप इट स्टेज दैट द नेक्स्ट आइटरेशन विल फॉर्म थर्ड आइटम सेट यूजिंग जॉइन एंड प्रून स्टेप.
This iteration will follow anti-Montone property, where the subset of three item sets, that is, the two item set subset of each group, fall in min support. अभी तक हमने टू आइटम सेट की बात कर दी. जब हमारा टू आइटम सेट का काम हो गया, उसके बाद हम आते हैं थ्री आइटम सेट पर. थ्री आइटम सेट में भी हमारे पास जो सेट्स बचे हैं उनका मैं कॉम्बिनेशन बनाऊंगी. कॉम्बिनेशन बनाने के बाद क्या होगा बेटा, आपकी एक जो प्रॉपर्टी मैंने आपको पहले डिफाइन करी, दैट इज एंटी मोंटोने प्रॉपर्टी, वो आपकी यहाँ पर हमें चेक करनी पड़ेगी या अप्लाई करनी पड़ेगी. क्यों? क्योंकि हमारे इसमें अब सुपर सेट निकल के आ रहा है. वी आर हैविंग द सबसेट्स आल्सो. फॉर एग्जांपल मेरे पास था ब्रेड, बटर एंड मिल्क, ये तीन मेरे पास आइटम्स थी, isn't it? अब मैंने ये चेक करा कि जो इनकी फ्रीक्वेंसी निकल के आ रही है, मान लीजिए मैंने पेयरिंग करी, मैंने चेक करा ब्रेड एंड मिल्क. ठीक है बेटा, अगर ब्रेड एंड मिल्क का कॉम्बिनेशन मेरा फ्रीक्वेंट आइटम सेट में ऊपर अगर अकर नहीं हो रहा है, तो मैं क्या करूंगी, जो मेरा पूरा का पूरा ये पैटर्न है ब्रेड बटर एंड मिल्क, तो ये पूरा का पूरा जो मेरा सेट है मैं उसको पूरे को डिस्कार्ड कर दूंगी. दैट मीन्स तो उसके सबसेट्स हैं जो सेट के, ब्रेड बटर एंड मिल्क के जो सबसेट्स हैं, लाइक ब्रेड एंड बटर, ब्रेड एंड मिल्क और बटर एंड मिल्क, अगर ये सारे सबसेट्स भी फ्रीक्वेंट पैटर्न में, यानी कि जो टू आइटम सेट में प्रेजेंट नहीं है, कंडीशन को सेटिस्फाई अगर नहीं कर रहे हैं, तो मुझे उस पूरे सुपर सेट को डिस्कार्ड करना पड़ेगा, मुझे उस पूरे सुपर सेट को रिमूव करना ही पड़ेगा. इट सेज दैट इफ ऑल टू आइटम सेट्स आर फ्रीक्वेंट, देन द सुपर सेट विल बी फ्रीक्वेंट, अदरवाइज इट इज पूर्ण, इजंट इट? अगर आपका सुपर सेट सेटिस्फाई करेगा कंडीशन को, अगर सेट सेटिस्फाई करेगा, तो उसका सुपर सेट भी कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा ही करेगा. Next step it states that follow making four item set by joining three item set with itself and pruning if its subset does not meet the minimum sub criteria. The algorithm is stopped when the most frequent item set is achieved. वही process में अगर मुझे बनाना है आगे, मैं चार items के साथ भी combine करके बनाऊंगी. I will again do the joining step, again do the pruning step, again check the threshold value for the pruning part, और इसको मैं तब तक काम करती रहूंगी जब तक कि मुझे frequent item set achieve नहीं होते. मेरे algorithm वहाँ पर stop कर जाएगी जब मुझे वहाँ पर frequent item set मुझे मिल जाएगा. Clear है बेटा? So that is the basically the flowchart representation. It says that at the first level it is having the item sets. From the item sets we are generating the k item sets, and here we will apply the join step. Then we will check the support values, we'll do the pruning, and after the pruning we'll get the frequent items, and after getting the frequent items we'll again do the next step, that is the combination of two item set and three item sets. We will check again the k minus one item frequent item sets, and we'll check the value with the threshold value. If it is satisfying, then stop it, we'll get the final value. If it not, then we'll again move on to the generation of the k items, and this is an iterative process, so it will revolve again and again till we achieve our final item set. Okay beta? So now we'll move on to the example. We'll take an example for the a priori algorithm. So for example, if I'll assume that or in the question it is given that the support threshold is 50% and the confidence is 60%. Okay, beta. And I am having a data set of six transactions in that some of the items has been present. For example, I1, I2, I3, I2, I3, I4, I4, I5, I1, I2, I4, I1, I2, I3, I5, I1, I2, I3, I4. These all are the items present in my six transactions. So what will be my first step? My first step will be I have to mention all the individual items and their occurrence, that how many times they are occurring in the given table. So we'll start the solution for that thing. Okay, so we'll for starting the solution, we have to calculate the support count of the threshold. That means we'll calculate the count of the threshold. So for calculating the count, what we will do, we will simply do 50 upon 100 multiply by 6. So mera answer kya dega, mera jayega 3. That means my minimum support count ho jayega 3, yani ki jo mere paas frequency nikal kar aayi hai individual items ki. For example, I had mentioned the table, yahan par mujhe pata hai I1, I2, I3, I4, this is my one item set. मैंने इसको इंडिविजुअली यहाँ मेंशन कर दिया है, और कितनी कितनी बार ये मेरे ट्रांजेक्शन डेटा सेट में प्रेजेंट है उनकी काउंट्स मैंने यहाँ मेंशन कर दी. जैसे हम चेक कर लेते हैं बेटा, I1 जो है वो आपका चार पर आया है, I2 आपका पांच पर आया है. लेट मी चेक, I1 इज कमिंग फोर टाइम्स, I1 1, I1 2, I1 3 एंड I1 4, isn't it? That is why I mentioned here 4. तो हमने काउंट करा और उतने ही काउंट हमने यहाँ पर मेंशन कर दिए. अब हमें पता है, हमें क्वेश्चन में गिवन था दैट इज 50% एंड इसका मैंने सपोर्ट काउंट में निकाल लिया है मिन सपोर्ट काउंट, दैट इज 3. तो जो जो वैल्यूज मेरे 3 से कम आएंगी, दैट मीन्स माई मिनिमम थ्रेशोल्ड वैल्यू को जो मेरे सेटिस्फाई नहीं करेगा, उन वैल्यूज को मैं क्या कर दूंगी, उन वैल्यूज को मैं रिमूव कर दूंगी, उन वैल्यूज को मैं प्रून कर दूंगी. और यही मैंने आगे करा है, दैट आई विल अप्लाई द प्रून स्टेप. सो इट सेज दैट द टेबल टू शोज दैट I5 आइटम डज नॉट मीट द मिनिमम सपोर्ट 3, दस
इट इज डिफाइंड ओनली आई वन आई टू आई थ्री ओ फोर आई फोर मिन मीट मिन सपोर्ट काउंट. तो इसलिए हम क्या करेंगे, मेरे पास फाइनली ये चार ट्रांजेक्शन ही प्रेजेंट रहेंगी, इन चारों पर ही मुझे काम करना होगा. नेक्स्ट स्टेप क्या होगा बेटा, अब मैं बनाऊंगी टू आइटम सेट. सो वो टू आइटम सेट आई विल व्हाट आई विल डू, आई विल ज्वाइन द स्टेप. फॉर द ज्वाइनिंग द स्टेप आई विल डू द कॉम्बिनेशन ऑफ दैट सेट. सो आई एम गेटिंग हेयर एज आई वन आई टू आई वन आई थ्री आई वन आई फोर आई टू आई थ्री आई टू आई फोर आई थ्री आई थ्री आई फोर. And again, I had mentioned the count of all these combination sets. For example, here it is mentioned I1 and I2 is 4. Let me check, is it coming correct or not. So for I1 and I2, here it is. I1, I2, 1. And I1, I2, 2. I1, I2, 3. I1, I2, 4. Char bar aapka is transaction table ke andar aa raha hai. इसी तरीके से आप बाकी वैल्यूज भी मेंशन कर देंगे. और फिर से बेटा हम क्या करेंगे, वी विल अगेन डू द प्रून स्टेप. फॉर द प्रूनिंग ऑफ द स्टेप व्हाट वी विल डू इज दैट वी विल चेक द मिनिमम सपोर्ट थ्रेशोल्ड वैल्यू. और हम ये देखेंगे बेटा आपका जो सेट है इसमें आई वन आई फोर और आई थ्री आई फोर, ये मेरा थ्री से बिलो आ रहा है, दैट मीन इट इज नॉट सेटिस्फाइंग माय मिनिमम थ्रेशोल्ड वैल्यू. सो मैं क्या करूंगी, इन दोनों वैल्यूज को मैं रिमूव कर दूंगी. रिमूव करने के बाद मेरे पास ये टेबल फाइनल आ जाएगी, जिसमें मेरे पास अब चार सेट्स बचे हैं I1, I2, I1, I3, I2, I3 टू आई थ्री एंड आई टू आई फोर. नाउ वट विल माई नेक्स्ट स्टेप, माई नेक्स्ट स्टेप विल आई हैव टू जनरेट थ्री आइटम सेट. अब जब हम थ्री आइटम सेट की बात करेंगे, येस आई हैव टू चेक द एंटी मोन्टोनर प्रॉपर्टी ऑल्सो. सो दैट इज आई इट इज मैंशन फ्रॉम थ्री आइटम सेट फ्रॉम द टेबल वन फाइंड आउट द अकरेंस ऑफ थ्री आइटम सेट. फ्रॉम टेबल फाइव फाइंड आउट द टू आइटम सेट सबसेट्स विच सपोर्ट मिनिमम सपोर्ट. टेबल वन से हम क्या करेंगे, हम थ्री आइटम सेट का कॉम्बिनेशन बनाएंगे. और टेबल फाइव में क्योंकि टू आइटम सेट मेंशन है, वहां मैं चेक करूंगी कि जो मेरे सेट्स बनकर आ रहे हैं क्या वो मेरे मिनिमम सपोर्ट वाले जो सेटिस्फाई कर रहे हैं टू आइटम सेट में, अगर वो वहां प्रेजेंट नहीं होंगे तो मैं क्या करूंगी, इसको मैं कर दूंगी डिस्कार्ड. सो इट सेज दैट मेरा जो पहला आइटम सेट बनकर आया कॉम्बिनेशन का, इट इज कमिंग आई वन आई टू एंड आई थ्री. ठीक है बेटा, अब उसके जो सबसेट्स हैं वो क्या क्या बनकर आएंगे, आई वन आई टू आई वन आई थ्री एंड आई टू आई थ्री. ठीक. अब मैंने ये चेक करा बेटा कि क्या मेरे जो टेबल फाइव है उसमें ये तीनों के तीनों सेट प्रेजेंट है, दैट मीन्स आई वन आई टू आई वन आई थ्री और आई टू आई थ्री. तो मैं चेक करती हूँ अपने टेबल नंबर फाइव में, दैट इज माई टेबल नंबर फाइव, आई वन आई टू आई वन आई थ्री एंड आई टू आई थ्री, तीनों के तीनों मेरे फ्रीक्वेंट आइटम सेट में आ रहे हैं, इट इज सेटिस्फाइंग द कंडीशन. सो इसीलिए जो उसका सुपर सेट है दैट मीन्स आई वन आई टू आई थ्री, ये मेरा फ्रीक्वेंट पैटर्न में काउंट होगा ही होगा. ठीक है बेटा. और मेरे पास एक और कॉम्बिनेशन बन के आया थ्री के आइटम सेट का, दैट इज योर आई वन आई टू एंड आई फोर. ठीक है, इसके भी मैंने सबसेट बनाए, दैट इज आई वन आई टू आई वन आई फोर आई टू आई फोर एंड आई वन आई फोर. ठीक है बेटा. अब मैंने इसको फिर से अगेन टेबल में चेक करा, टेबल में चेक करने के बाद मैंने ये आइडेंटिफाई करा कि मेरे पास ये सारे के सारे जो मेरे सबसेट निकल कर आए हैं वो मेरे फ्रीक्वेंट पैटर्न में प्रेजेंट नहीं है. जैसे कि हम देख लेते हैं बेटा, इट इज सेइंग आई वन आई टू आई वन आई फोर, आई वन आई फोर आपका यहाँ नहीं है और बाकी के भी सेट्स यहाँ पर कहीं पर भी मेंशन नहीं है. तो इसलिए हम क्या करेंगे बेटा, इस जो मेरा ये सेट निकल कर आया आई वन आई टू आई फोर, इसको मैं डिस्कार्ड कर दूंगी, इसको मैं प्रून कर दूंगी, इसको मैं डिलीट कर दूंगी. आई विल रिमूव दिस एंड आई विल फाइनली गेट माई वैल्यू एज आई वन आई टू एंड आई थ्री. ओके बेटा. सो इट सेज दैट नाउ द फाइनली विल गेट द आई वन आई टू आई थ्री एज अ फ्रीक्वेंट पैटर्न और द फ्रीक्वेंट सेट. ओके बेटा. नाउ फर्दर वी हैव टू जनरेट द एसोसिएशन रूल्स. फॉर द एसोसिएशन रूल्स we have to calculate the confidence. What is the formula for the confidence? It says that the support of A union B divided by the support of A. Isn't it? यही formula था बेटा आपका. तो मैंने आपको पहले भी बताया था बेटा, in my previous lectures also I defined that कि ये जो arrow से पहले की value है, this is called the antecedent value. और arrow के जो बाद की value, इसे हम कहते हैं consequent. और इसको हम कहते कैसे, how we speak this statement? If I1 and I2 is purchased, then I3 will also get purchased. If I1, I2, then I3. यानी कि हम confident enough है कि जो भी customer हमारे पास आएगा, अगर वो I1, I2 purchase कर रहा है, तो I3 भी वो purchase करेगा ही करेगा. Okay बेटा. तो मैंने आपको बताया बेटा, हमारे पास जो frequent pattern last में हमने निकाला, that is your I1, I2, I3. अब मैं क्या करूंगी, उस I1, I2, I3 के मैं combinations बना के set अलग अलग बनाऊंगी कि अगर ये item purchase करी जाएगी तो ये भी purchase की जाएगी. जैसे कि हम देखते हैं बेटा, it's mentioned here, I1, I2 tends to I3. Similarly, I1, I3 tends to I2. Similarly, I2, I3 tends to I1. Similarly, I1 tends to I2, I3. Similarly, we'll have the I2 tends to I1, I3 and I3 tends to I1, I2. That means, again I'm saying, if I1, then I2, I3. If I2, I3 is purchased, then I1 will also be get purchased. हम इस तरीके से इसको
प्रोनाउंस करते हैं या रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है बेटा, अब मुझे ये चेक करना है कि ये जो मैंने वैल्यू मेंशन करी है क्या वाकई मेरी मेरा एसोसिएशन रूल्स बना रही है, क्या ये कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रही है। सो फॉर दैट पार्ट आई हैव टू कैलकुलेट द कॉन्फिडेंस, और कॉन्फिडेंस निकालने के बाद मैं फिर से चेक करूंगी बेटा जो मुझे क्वेश्चन में वैल्यू गिवन है या आप लोगों ने जो एज्यूम करी है उस वैल्यू को सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। सो विल कैलकुलेट फर्स्ट, मैंने आपको बताया बेटा फॉर्मूला क्या होता है, इट इज सपोर्ट ऑफ ए यूनियन बी अपॉन सपोर्ट ऑफ ए। ए यूनियन बी मीन्स मेरा जो पूरा का पूरा सेट है, that means i1 i2 i3 support of i1 i2 i3 divided by the support of a, a yani ki mera arrow ka idhar wala part, that means your i1 and i2। to aap chahe to table number 1 jo hai usme aap check kar sakte hain kitni bar mera i1 i2 i3 occur hua hai, you can check the count from there itself, ya fir aap logon ne support previously bhi nikala bhi hai aap wahan se bhi check kar sakte hain। to mere paas jo iska answer aayega that means 3 bar maine 3 times i got the combination of set i1 i2 and i3 and support of i1 comma i2, that means 4 times मेरे पास i1 comma i2 निकल कर आया है। आप चाहें तो जो 2 item set की table है वहां से भी आप check कर सकते हैं या main table से भी आप check कर सकते हैं। multiplied by the 100 I got the final answer as 75%। okay बेटा, similarly we will calculate the i1 i3 tends to i2, that means the support of i1 i2 i3 it will be the same value, that is your 3। support of i1 comma i3 that is it is again coming 3, so that is your 100%। similarly i2 i3 tends to i1, again support of i1 i2 i3 that by support i2 i3, that means 3 upon 4 yani ki 4 bar aapka combination aaya i2 i3 ka and multiply by 100 it is coming 75%। similarly we calculate the support i1 i2 i3 divided by support of i1, that means 3 upon 4 aapka 4 bar i1 occur hua hai, multiplied by 100 it is coming 75%। and we will also calculate the further values, that is i2 tends to i1 i3, that means support of i1 i2 i3 divided by support of i2, which is equivalent to 3 by 5, 3 bar aapka i1 i2 i3 aaya tha aur aapka 5 bar i2 aaya hai aapke pure transaction set mein, which is coming to your 60%। similarly if i3 then i1 i2, for that part I have calculated support of i1 i2 i3 divided by support of i3, that means 3 upon 4 multiplied by 100, which is coming your 75%। so this shows that all of the association rules are strong if minimum confidence threshold is 60%। 60% मैंने confidence आपका set किया था, आपके starting के question में mention था, तो इससे क्या हो गया बेटा, हमने जब अपनी values को match करा, मैंने identify करा, तब मैंने ये देखा कि जो मेरी values हैं वो 60% सारी की सारी मेरे ऊपर आ रही हैं या equal आ रही हैं, तो that means all these association rules are satisfying and I can stop here my algorithm for providing the solution to the प्रॉब्लम स्टेटमेंट। ओके बेटा, अगर मान लीजिए 60% की जगह अगर मेरे पास 75% मैंने सेट किया होता, एज्यूम किया 75%, एट दैट पार्ट यस ऑफ कोर्स आई हैव टू रिमूव दिस वैल्यू। तो ये जो मेरा एसोसिएशन रूल है, इस एसोसिएशन रूल को मुझे रिमूव करना पड़ता और बाकी के रूल्स को मैं यहाँ पर रख लेती। ठीक है बेटा, नाउ मूविंग फर्दर वील हैव सम मेथड्स टू इम्प्रूव द एफिशिएंसी। द फर्स्ट मेथड इज हैश बेस्ड टेक्निक। व्हाट इज दिस हैश बेस्ड टेक्निक? इट सेज दैट दैट जैसे आप लोगों ने डेटा सेक्शन में पढ़ा होगा बेटा, हैशिंग आप लोगों ने पढ़ा होगा, कुछ उसी टाइप का रिजेंबलेंस है। इट सेज दैट this method uses a hash based structure called a hash table for generating the k item sets and its corresponding count। it uses a hash function for generating the table। generally aap kya karte hain, hum isme ek hash keys generate karte hain। jab aapke paas hash keys aa jayenge to un hash keys ki help se aap easily data ko call kar sakte hain aur usse kya hoga, aapka time jo hai wo kam lagega and of course is aapki efficiency jo hai wo increase hogi। coming to the second one, that is a transaction reduction। it says that this method reduces the number of transaction scanning in iterations। these transactions which do not contain frequent items are marked or removed। to un transactions ko jo aapki frequently occur nahi ho rahi ya unme data kuch aapka missing hai ya aapka duplicate values hain, un transactions ko hum remove kar denge, definitely hamare se kya hoga, efficiency aapki improve ho jayegi। next coming is your partitioning part। partitioning mein hum kya karte hain beta, partitioning mein hum jo aapka data set hai usko hum divide kar denge, usko hum partition kar denge। partition karne ke baad hum alag alag partition pe individually work karenge और उसके बाद जब हमारा फाइनल उसमें से डेटा निकल कर आएगा, उन सब डेटा को हम लोग कलेक्टिवली मर्ज कर देंगे एक ही जगह पर। दैट इज द पार्टिशनिंग मेथड। मूविंग फर्दर, दैट इज द सैंपलिंग पार्ट। इन सैम्पलिंग, टॉकिंग अबाउट द सैम्पलिंग पार्ट, सैम्पलिंग में हम क्या करते हैं, वी आर हैविंग अगेन अ डेटा सेट, अ बिग डेटा सेट। इन डेटा सेट विल जनरेट, विल हैव सम स्मॉल रैंडम सैम्पल्स। हमारे पास कुछ रैंडम सैम्पल निकल के आएंगे, जो बिग डेटाबेस बड़ा डाटा डी है डेटाबेस मेरे पास, उसमें से मैं कुछ सैम्पल्स एस निकालूंगी। एस निकालने के बाद हम क्या करेंगे, हम डेफिनेटली
वी विल ट्राई टू वर्क ऑन आवर दो सैंपल्स. हम क्या करेंगे बेटा, जो आपके पास उसमें से जो सैंपल्स निकल के उसमें से हम फ्रीक्वेंट आइटम्स को आइडेंटिफाई करेंगे, और उन फ्रीक्वेंट आइटम सेट्स को निकालने के बाद हम जो आपके जो वैल्यूज को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, दैट मींस मिनिमम सपोर्ट को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, उनको हम रिमूव कर देंगे. तो बेसिकली व्हाट वी आर डूइंग इज दैट वी आर हैविंग अ बिग डेटा सेट एंड वी आर क्रिएटिंग द सैंपल्स, एंड ऑन द सैंपल्स वी आर हैविंग द डिविजन्स. इन इंडिविजुअल सैंपल्स वी आर आइडेंटिफाइंग द फ्रीक्वेंट आइटम सेट्स एंड वी आर प्रोवाइडिंग द सोल्यूशन फॉर दैट डेटा सेट. एंड द लास्ट वन इट सेज दैट डायनामिक आइटम सेट काउंटिंग. अगर मैं बात करती हूँ डायनामिक आइटम सेट मीन्स, अगर आपके पास डेटा सेट जो है, फॉर एग्जाम्पल अगर उसमें ब्रेड एंड बटर का कॉम्बिनेशन आ ही नहीं रहा और आपको पता है कि नहीं ये तो बिकेगा ही बिकेगा, डैट मीन इट विल सोल्ड आउट डेफिनेटली. आपको लग रहा है कि इट विल डेफिनेटली गेट, इट शुड बी मेंशन इन द रूल. तो एट दैट टाइम यू कैन हैव द डायनामिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ दैट डेटा. यू कैन सिंपली एड ऑन द डेटा सेट एट द एंड, एट द मिडल और एट द स्टार्ट, वट एवर यू आर रिक्वायर्ड फॉर दैट. दैट मीन्स ड्यूरिंग द स्कैनिंग ऑफ द डेटा बेस. Further, it says the applications of Apprendi algorithm. Talking about the applications, the first point is in education field. वैसे तो Apprendi आपका बहुत जगह यूज होता है, but I had mentioned some few fields for that thing. In education field, yes, for extracting association rules in data mining of admitted students through characteristics and specialities. अगर मुझे कुछ association identify करने जो students मेरे college में admit हुए हैं, I can identify the characteristics और उनके specialities से मैं कुछ rules को generate करूँगी और उसके behalf पर मैं data को mine कर सकती हूँ और identify कर सकती हूँ. In the medical field, for the analysis of the patient's database, for that part also. जैसे कि आजकल आपको कोविड का चल रहा है, फॉर द कोविड पार्ट वी कैन हैव सम डेटा सेट, वी कैन हैव सम एट्रीब्यूट वैल्यू, ऑन द बिहाफ ऑफ एट्रीब्यूट वैल्यू वी कैन जनरेट सम एसोसिएशन रूल्स, ऑन द बिहाफ ऑफ दोस रूल्स वी कैन जज कि किस पर्सन को कोविड हो रहा है, किस पर्सन को कोविड नहीं हो रहा है. इन फॉरेस्ट्री, एनालिसिस ऑफ द प्रोबेबिलिटी एंड इंटेंसिटी ऑफ द फॉरेस्ट फायर विद द फॉरेस्ट फायर डेटा. यस, वी कैन डू द एनालिसिस ऑल्सो फॉर द फॉरेस्ट्री फायर. ओके, एंड द लास्ट इट सेज दैट इट्स लास्ट नॉट द लीस्ट बट It says that Apprendi is used by many companies. बहुत सारे लोग companies में, मैंने आपको पहले बताया बेटा Apprendi तो commonly used है क्योंकि बहुत comfortable use होता है और yes results भी इसके बहुत सारे effective हैं. तो आपका Amazon भी use कर रहा है in the recommender system. जैसे आप लोगों ने देखा होगा आप कोई चीज़ Amazon पे search out करते हैं तो कुछ timing के बाद आपको उसी के regarding सामान आपका show होना शुरू हो जाता है. That is they are giving the recommender system. They will define the recommendation to के अच्छा आप ये नहीं खरीद रहे तो अच्छा आप ये देखिए. You will have the similar items in present in front of you. That concept is applied or is been used by the Apprendi algorithm. जो आपके Amazon है वो Apprendi ही use कर रहे हैं. At the baseline उनके पास जो coding है उनका, उस code में हमने Apprendi algorithm को ही feed कर रखा है. Okay बेटा, and by the Google for the autocomplete features. Yes, it is also been used by the Google also. And there are number of companies, there is no countable. Every company is having, most of the companies are using the Apprendi algorithm. Apprendi is the basic for the identification of the association rules. Okay बेटा, so that's it for today. That is a question. You may do this question as in homework. Thank you so much.